ठंड में सर्दी खांसी तो सभी को होते रहती है, तो चलिए आज इसकी एक बहुत ही यमी और डिलिशियस सी मैं रेमेडी लेकर आई हूँ। पैन में डाल देंगे तेल, उसमें डालेंगे अदरक, लहसुन और हरी मिर्च और 1 से 2 मिनट तक इसे सौटे कर लेंगे। अदरक की क्वांटिटी ना थोड़ी ज़्यादा रखिएगा। अब साथ ही साथ इसमें सब्जियां डालेंगे, प्याज, कैबेज, बीन, कैप्सिकम, कैरेट, मशरूम, जो भी आपको पसंद है। उसके बाद इसमें हम डाल देंगे नमक और काली मिर्च। काली मिर्च की भी क्वांटिटी थोड़ी ज़्यादा रखिएगा। अब इसमें आप पानी डाल दें जितना आपको इसका सूप बनाना है और इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लें। फिर इसमें डाल दें कॉर्नफ्लावर की स्लरी और उसे अच्छी तरह से एक बॉयल आने दें। इसे आप 5 से 7 मिनट तक भी बॉयल होने दे सकते हैं। फिर इसमें डाल देंगे धनिया पत्ती और नींबू का रस। मिक्स कर दें सभी चीज़ों को और सर्व करें। तो देखिए कितनी जल्दी और बहुत ही टेस्टी आपकी ये कफ कोल्ड रेमेडी बनकर